ਐਫ जो सॉफ्ट साउंड नाल आउंदा दोस्तों साडा फ दी आवाज़ दिंदा है। एग्जाम्पल लई फैट। ते उस तो बाद अगला अखर आ जांदा दोस्तों साडा जी, ये आवाज़ दिंदा ग दी, भाव गग्गा। एग्जाम्पल लई गेम। अगला अखर आ जांदा जो साडा वो है एच, ह दी आवाज़ दिंदा है, भाव हाहा पंजाबी विच। एग्जाम्पल लई हैन। जो अगला साडा एक अखर आ जांदा वोवल है, जो कि वो आवाज़ दिंदा दोस्तों दो मात्रावां दी। पहली मात्रा सियारी दी ई, एग्जाम्पल लई बिट। तो दूसरी जो आवाज़ दिंदा है, जो साउंड पैदा करता है, वो है ई, भाव की बिहारी दी आवाज़। एग्जाम्पल लई मिली है दोस्तों काइट। उस तो बाद अगला अखर आ जांदा जो वो आ जांदा दोस्तों साडे कोले जे, आवाज़ दिंदा है ज दी, मतलब जज्जा। एग्जाम्पल लई जग।